हाथी भाई, तुम्हारी उम्र कितनी है? 5 साल। पर तुम तो काफी बड़े दिखते हो। ओह, आई एम अ कॉम्प्लान बॉय। और बिल्ली बहन तुम्हारी उम्र कितनी है? मैं 30 साल की हूँ। पर बिल्ली बहन तुम तो बहुत छोटी दिखाई देती हो। झंडू केसरी जीवन, बढ़ती उम्र न थम सी जाए। 有人，有人，有人，哎呦我的妈！有人。